डाउन साइड में ना इस तरीके से पेंट करना बहुत ही ज़्यादा टफ जॉब है और कमर की भी बैंड बज रही है, हाथ की भी बैंड बज रही है। तो दोस्तों अभी सुबह के बज रहे हैं ऑलमोस्ट 6 और मेरी हालत देख रहे हो अभी कैसी हो रही है। मतलब सुबह सुबह ये हाल है तो पूरे दिन में क्या होने वाला है। तो आज मैं करने वाला हूँ यहाँ पे अपना इन्वर्टर और बैटरी सेट, तो इसीलिए मैं यहाँ पे पेंट वगैरह फिनिश कर रहा हूँ। 2 कोट लगेंगे, 1 कोट तो मैं कर चुका हूँ, अभी मैं तो कर ही रहा हूँ और सेकंड कोट जब सूख जाएगा उसके बाद सीधा यहाँ पे इन्वर्टर और बैटरी सेट कर देंगे। बाकी ऊपर के पोर्शन में मैंने कल यहाँ पे पेंट कर ही दिया था और इधर भी पुट्टी वगैरह यहाँ पे फिल हो गई थी। बाकी ओवरहेड में भी मैंने कोट कर दिया था। इसके नीचे हमने प्रोफाइल लाइट लगाई है, ये भी सेट कर दी है। ओवरहेड के अंदर भी हमने प्रोफाइल लाइट लगाई है, ये भी सेट हो गई है। तो धीरे धीरे करते करते ये सारी चीज़ें मैं एक एक करके नहीं हो रहा है, मतलब सारे मल्टीपल चल रहे हैं, लेकिन मैं करता जा रहा हूँ। जो चीज़ सामने दिख रही है उसको सीधा मैं निपटाता, पूरा नहीं निपट रहा है, आधा आधा निपट रहा है, लेकिन मैं करे जा रहा हूँ। क्या करूँ, गर्मी ने बेहाल कर रखा है, अब ये तो सब कुछ झेलना ही पड़ेगा। चलो फिर आज का ब्लॉग शुरू करते हैं सुबह इस वाली स्ट्रगल के साथ। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल, माय नेम इज सैम और आप देख रहे हैं राइडिंग विद पीस। हम लोग फ़ैन तो लेके आए थे कि हम लोग इसको लगा लेंगे और काफ़ी अच्छा इफेक्ट भी मिलेगा, लेकिन अभी इसकी जितनी आवाज़ आ रही है ये तो पसीने से ज़्यादा तबीयत ख़राब कर रही है। वाइब्रेशन बहुत है ना। वैसे इफेक्ट तो ठीक आ रहा है, हवा तो आ रही है, हवा आ रही है, पर इसकी नॉइज पोल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रही है। तो इसके अंदर सीधा ना ऑन ऑफ का बटन है। अगर ये ऑन ऑफ का बटन की जगह इसका कंट्रोलर होता ना तो ज़्यादा बेस्ट होता, क्योंकि अभी ये फुल स्पीड पे चल रहे हैं। तो अभी हम लोग इसको जाके रिप्लेस करा के लाएंगे और कंट्रोल करने वाला सिस्टम इसके अंदर होगा, तो वो ही हम लोग बाय करेंगे। बाकी जितनी ये वाइब्रेशन दे रहा है, हवा तो छोड़ो, ये हमें पूरी रात भर सोने ही नहीं देगा अगर इनकेस कहीं भी ज़रूरत पड़ेगी। बाकी दोस्तों कैसा लग रहा है हेयर कट? मैंने छोटे छोटे बाल कटा दिए हैं। वैसे इस बार का प्लान था कि मैं ना लंबे बाल रखूंगा, लेकिन जो गर्मी हो रही है जिस हिसाब से पसीने निकलता है, तो आपको पता है बड़े बालों को केयर ज़्यादा करनी होती है और वो मैं कर नहीं पा रहा था, और वो फिर शक्ल भी अच्छी नहीं होती है, प्रेजेंटेबल नहीं होता है। तो इसलिए मैंने सीधा घर पहुंच के पहले हेयर कट कराया। अब मैंने सोचा कि चलो बाकी का काम शुरू करते हैं। तो आज हम लोग करने वाले हैं पूरा किचन को रेडी। आज वॉश बेसिन सेट करेंगे, यहाँ पे जितने भी सिस्टम लगना है वो सारी चीज़ें हम लोग इंस्टॉल कर देंगे और उसके बाद देखते हैं। आज मतलब पूरा किचन निपटा देंगे और उसका कनेक्शन भी कर देंगे। सही है? हाँ। वैसे ओवरहेड अब सही लग रहा है शीशों के साथ? हाँ, ये बहुत सुंदर लग रहा है। अभी इसको बस जस्ट क्लीन करना है। हाँ, फिर ये अच्छा लगेगा। तो दोस्तों अभी बस इसकी क्लीनिंग है। जैसे अगर आप देखोगे तो इस तरीके से है, तो इसको क्लीनिंग करना है। ये बॉर्डरिंग हमें कहीं मिली नहीं थी, तो इसको प्रॉपर पुट्टी करके फिनिश करेंगे। और जितने भी ये छोटे छोटे गैप्स, ये गैप नहीं बोले तो ये फेविकॉल का कालापन होता है, इसको भी हम लोग पूरा पेंट कर देंगे और ऊपर भी इसको पेंट कर देंगे, ताकि बिल्कुल लुक एकदम फिनिश के साथ हमें नजर आए। और बाकी ये देखो इसकी मैग्नेट इतनी स्टडी है कि अच्छा खासा दम लगाना पड़ रहा है। बाकी अंदर तो हमने पूरा फिनिश कर दिया है। अब बात है हमारी आज के किचन के वॉश बेसिन को सेट करने की। हमने अपना वाटर सिंक का पूरा कनेक्शन कर दिया है। कनेक्शन बोले तो फिटमेंट अभी सेट की है और उसके बाद इसको फिक्स करेंगे। तो ये देख लो, यहाँ पे इस तरीके से इसके कनेक्शन दे रखे हैं। यहाँ पे 3 कनेक्शन है, जिसमें से एक कनेक्शन तो रिवर्स हो रहा है, बाकी एक हॉट एंड कोल्ड के लिए जो आपका नीचे से जो भी कनेक्शन सेट होगा। यहाँ पे आरओ की पाइप लग जाएगी, तो इधर विम बार आ जाएगा। बाकी इधर ये एक और कनेक्शन हो गया हमारा ग्लास वॉश करने के लिए। अभी मेरे को थोड़ा सा कंफ्यूजन लग रहा है, क्योंकि इसमें ना ग्लास रख के इतना दबाएंगे तो वैसे तो पानी नीचे जाने वाला है, बट आई थिंक मैंने सही फिक्स किया है। एक बार मैं इसको यूट्यूब पे चेक कर लूँगा कि इसी तरीके से लगता है या किसी और तरीके से। वैसे तो देख के लगा है और कोई ऑप्शन नहीं दिखा, लेकिन ठीक है, एक बार इसको चेक कर लेंगे लास्ट में। बाकी अभी इसको सेट करते हैं। बाकी मैं आपको टाइम लैप्स में दिखाऊंगा, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है तो मेरे को फ़ैन ऑन करना पड़ेगा और फ़ैन की नॉइज़ ज़्यादा होगी। और आई एम रियली सॉरी, मैं बार बार कंप्लेंट कर रहा हूँ गर्मी को लेके, लेकिन मेरी बॉडी ना ठंडे वेदर के अकॉर्डिंग ढली हुई है। माइनस टेम्परेचर आपको पता ही है,
तो उस चक्कर में अभी इतनी गर्मी झेलना बड़ा मुश्किल हो रहा है। चलो अभी इसको अपन सेट करते हैं। ओके दोस्तों, तो हमने यहाँ पे अपना वॉश बेसिन को रख दिया है, अभी चिपकाया नहीं है क्योंकि एंड मोमेंट पे अगर कुछ भी चेंजेस करना पड़ा तो फिर सारा सिलिकॉन भी खराब होगा और आसपास का सरफेस तोड़ना पड़ेगा, तो इसलिए जस्ट रख दिया है और उसके ऊपर से बस सिलिकॉन लगाना रह गया है। क्योंकि अभी मेरे को ना नीचे की तरफ एक एल लगानी पड़ेगी, अगर आपको ये दिख रहा हो, ये ना बहुत ज़्यादा डाउन जा रहा है और हमारा एग्जिट पाइप है कोने में, तो इसके लिए एक एल्बो लगानी पड़ेगी ताकि पाइप पीछे की तरफ जाके आराम से सेट हो जाए, क्योंकि यहाँ पे हमारा फ्रिज आने वाला है। तो ये काम हमें करना पड़ेगा, कुछ जुगाड़ बनाना पड़ेगा इसका, बाकी उसके बाद फिर हम सिलिकॉन वगैरह फिक्स कर सकते हैं। बाकी तो कनेक्शन कर दिया, बस ऑन करना रह गया है, लेकिन जैसे ये फिक्स होगा अपन इसको ऊपर से सिलिकॉन से सेट कर देंगे। वैसे इसके साथ भी एक आया है अटैचमेंट, लेकिन इसे लगाने के बाद ना बहुत ज़्यादा डाउन हो रहा है, तो इसीलिए हमें कुछ जुगाड़ वाला सिस्टम बनाना पड़ेगा। बाकी मेरी हालत बयान करी होगी, अभी क्या हालत टाइट हो रही है, गर्मी फुल गर्म हो रखा है और पसीने पसीने हो गया हूँ। तो अभी मैं 1 घंटे का ब्रेक ले रहा हूँ। अब देख लो काम हो रहा है छोटा सा और ब्रेक कितना लिया जा रहा है। तो जैसे ही मैं नॉर्मल कंडीशन में आता हूँ, क्योंकि सर अभी फटने लग गया है, तो जैसे ही गर्मी से बाहर निकलता हूँ फिर दोबारा आके कंटिन्यू करता हूँ। तो चलो मिलते हैं अभी 1 घंटे बाद। हाँ जी, कौन कौन थक गया? बहुत ज्यादा थके हुए हैं। सही बात है। हाँ गुड्डा भी सो गया। हाँ। अरे वाह, और उधर हमारा बिल्ला देखो कैसे फैल के सो रहे हैं। हाँ बिल्ले, क्या हुआ? ये तो देखो नजर ही नहीं मिला रहा है, सही सो रहा है, लुक दे रही है लुक। हाँ। तो दोस्तों अभी वो कर्टेन बनाने के लिए जो भी हम लोग विंडो फ्रेम वगैरह लगवाने वाले हैं, वो भैया आके नाप लेके चले गए। थोड़ी देर में कोटेशन आएगी, अगर हमारी पॉकेट अलाउ करेगी तो फिर हम लोग कंटिन्यू करेंगे, अदरवाइज फिर अपना कुछ ना कुछ और DIY करेंगे। वैसे तो मैं सोच रहा हूँ कि अगर वो अपने बजट में आ जाए तो ज़्यादा बेस्ट है, उससे ना और लुक एनहेंस हो जाएगी हमारी गाड़ी के और ईजी भी रहेंगे, और वो एक तरीके के ना लटके हुए पर्दे भी नहीं दिखने वाले हैं, जिसकी वजह से चालान हो सकता है। बाकी दोस्तों अभी शाम का टी स्नैक्स ले रहे हैं, तो आज की हाई टी हमारी हो रही है। भी क्या बना है? ब्रेड पिज़्ज़ा। ब्रेड पिज़्ज़ा और ये, और वहाँ देखो बिल्ला। यार ये बैग भी तुमने ऐसे ही फेंक दिए सारे। यार अभी जो जहाँ रखा है ना उसे रखा रहने दो, अभी इतनी हिम्मत ही नहीं है कि कोई सामान सेट कर दो। सही है, चलो ठीक है, इसी से ही काम चलाते हैं फिर अभी। तो जी हमने पहला बोर्ड का कनेक्शन कर दिया है, सारे कनेक्शन इजी थे, बस ऑन ऑफ का स्विच ही है, बस उसको मेन को फेस को ऊपर नीचे डालना है और स्विच में एडजस्ट करना है। लेकिन एक कनेक्शन जो मोटर वाला है उसने थोड़ा कंफ्यूज कर दिया, क्योंकि हमें यहाँ पे भी ऑन ऑफ चाहिए और उधर भी, तो दोनों का फेस हमें वहाँ लेके जाना था, मोटर का भी और हमें इलेक्ट्रिसिटी का भी, तो वही थोड़ा सा कंफ्यूज हुआ, लेकिन एंड पॉइंट पे सेट हो गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके से कुछ सेटलमेंट कर दिया है। अब बस हमें इसको अंदर दबाना है और ये हमारा बोर्ड यहाँ पे लग जाएगा। और वैन की बॉडी से ये काफ़ी दूर है, तो कहीं भी कुछ भी टच होने की कोई संभावना नहीं है। और दूसरी चीज़ जो मैंने कट करके वायर को फिट किया है वो बिल्कुल एज टू एज किया है, कोई भी एक्स्ट्रा पॉइंट उसका बाहर नहीं निकला है, तो इसीलिए अच्छे से टाइट करके यहाँ पे सेट कर दिया। बस यहाँ पे स्क्रू हो जाएगा और उसके बाद हम इसके ऊपर से कवर डाल देंगे। चलो स्क्रू कर देते हैं। हाँ जी, तो मैंने इसके कनेक्शन कर दिए पीछे टेस्टिंग करने के लिए, और ये प्लेट लगने के बाद देखो ऐसे नज़र आएगा, बहुत ही सुंदर लग रहा है। और इसको फाइनल तब चिपकाएंगे जब हमारा पेंट हो जाएगा, फाइनल कोट, और वो हम करेंगे लास्ट में। तो अभी चिपका दिया, फिर इसके ऊपर पेंट लगेगा तो फिर बड़ा गंदा सा लगता है और क्लीन भी नहीं होता है। बाकी अभी आपको जादू दिखाता हूँ, जादू देखोगे? ये देखो 1 2 3 एंड
गो। कैसी लग रही है लाइट? ये वाली लाइट कैसी लग रही है गुड्डा? कैसी लग रही है बेटा? और इसके नीचे भी हमने ये लाइट दिया है, बस इसका मैंने एक ही कनेक्शन दिया है, इसका और इसका अलग अलग नहीं दिया है। कर सकते हैं, ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, लगेगा तो एंड में कर देंगे। कैसा लग रहा है? बहुत अमेजिंग लग रहा है। ये जो शीशे में से लाइट आ रही है ना, ये बहुत सुंदर लग रही है यार। और इसमें जब हम खोलेंगे और सामान बहुत मतलब इजीली हम एक्सेस कर सकते हैं सामान को भी ना। दोस्तों कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। आपके भाई की मेहनत कंटिन्यू चल रही है। और उसके नीचे भी देखो ये वाली लाइट हमने लगा दी है। ये वाली लाइट मुझे वैन में आई थी, पता है? हाँ ये वाली इधर आई थी ना। ये इधर आई थी तो मैंने इसके अंदर की स्ट्रिप चेंज कर दिया और जो हम लोग इसके अंदर यूज़ कर रहे थे प्रोफाइल लाइट के अंदर लगा दी, सेट कर दी। वैसे हमने गाड़ी का ऑलमोस्ट जितना भी सामान था ना, हमने सब यूज किया है, हमने कुछ भी नहीं फेंका है। तो दोस्तों देख लो कुछ इस तरीके से इफेक्ट आ रहा है, ग्लिम्स आ रहा है। कैसा लग रहा है प्लीज बताना। ये भी बहुत सुंदर लग रहा है। कुकिंग करते वक्त ना नीचे फोकस आ रहा है लाइट का ना, है ना, पूरा नजर आएगा तुम्हें। बहुत सुंदर। एक्स्ट्रा लाइट जलाने की जरूरत नहीं मतलब पड़ेगी। जैसे तुम लोग लेटे हो और मुझे कुछ बनाना है तो ये सब नहीं जलाना पड़ेगा। Yes. सिर्फ ये जलाया और मैं कुकिंग कर सकती हूँ। उसके बाद दोस्तों एक हमारा बटन हो गया ये वाली लाइट का, इधर से हम लोग इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं अभी। और ये वाला ऑन ऑफ का स्विच ये वाला हो गया। बाकी ये वाला हमारा मोटर का है। ये देखो मोटर चालू हो गई, ये बंद हो गई। तो हम लोग अभी वाटर टेस्टिंग करने वाले हैं, इसलिए मैंने इसका कनेक्शन कर दिया है। तो मज़ेदार लग रही है, बिल्कुल बढ़िया। ये देखो है ना, लाइट लगते ही ना क्या ग्लिम्स अप आ रहा है ना, मजा आ रहा, फुल एंड मजेदार। बाकी दोस्तों वॉश बेसिन भी सेट कर दिया, बस ऊपर से सिलिकॉन लगाना रह गया है। यहाँ पे हमारा टैप का कनेक्शन हो गया, सॉरी आरओ का। और ये हमारा टैप हो गया, इसके मैंने वेट लगा दिया है और ये यहाँ पे इस तरीके से सेट हो गया। यहाँ पे हमारा डिस्पेंसर मतलब लिक्विड सोप आ जाएगा और ये हमारा वाटर धोने के लिए। और ये हमारा आरओ का वेस्ट पाइप है, इसको भी बस छोटा करना है और इसके नीचे से आके ये यहीं पे सेट हो जाएगा, डेट्स इट। बस इसके अलावा हमें और कुछ नहीं करना है। बाकी हमने इसके नीचे का ये भी लगा दिया है। यहाँ पे देखो अगर कुछ गन जाती है तो वो इसी के अंदर फंस जाएगी। और ये यहाँ पे इस कैप हो गया। बाकी मैंने कनेक्शन भी कर दिए दोस्तों, यहाँ से देखो इधर भी पाइप लगा दिया है, आरओ का भी कनेक्शन कर दिया है। बाकी ये हमने वेस्ट वाला पाइप जो है ये भी प्रॉपर तरीके से सेट कर दिया, नीचे सिलिकॉन लगा दिया है। अब उसे हिलाना नहीं है, सुबह तक वो सेट हो जाएगा। बाकी सारे कनेक्शन भी हमने कर दिए हैं। अरे तुमने गलत बोल दिया, वाटर धोने के लिए नहीं। वाटर को कैसे धोएगा? ये ग्लास धोने के लिए, जैसा ग्लास हम यूज करें उसको उल्टा करके रखेंगे ना तो इजीली वॉश हो जाएगा। माय मिस्टेक। चलो दोस्तों ये तो हो गया हमारा काम। अभी कुछ चीजें निकाल रहे हैं, घर ले जा रहे हैं, वहाँ पे जाके पेंट करेंगे। ये भी बढ़िया हो गया यार, है ना, सही है ना? हाँ, पर ज्यादा मजे नहीं लेने, वरना टूट टाट ना जाए। सिंक बहुत प्यारा लग रहा है। सारे कपड़े खराब कर लो, है ना? कपड़े, हाथ, पजामा। अब छोटा सा स्पेस है, हाथ चलाने में इधर लगता है, फिर वो रेस्ट करने के चक्कर में इधर रखते हैं तो वो पूरे में लग ही जाता है। चलो ठीक है, अभी सिर्फ ये वाला एरिया और करें। और ये पीछे से भी दिखता है भाई, ये वाला एरिया भी करना है दोस्तों। अगर आपको समझ आ रहा हो, ये वाला एरिया यहाँ से भी ये करना पड़ेगा। हाँ, यहाँ ना शीशे के उधर से दिखता है। हाँ ओके दोस्तों, तो हमने इधर से तो सारा पेंट फिनिश कर लिया, मतलब एक कोट लगाए। एक कोट हम लोग बाद में कर सकते हैं अगर ज़रूरत पड़ेगी। वैसे भी इंडोर वाला है, इनसाइड वाला है, तो एक ही कोट से देखो काफ़ी फिनिशिंग नज़र आ रही है। लेकिन अगर बढ़िया से करो तो एक कोट और कर सकते हैं। बाकी अभी पूजा कर रहे हैं इधर ड्रॉर्स के अंदर भी। इधर भी जो ड्रॉर्स बनाई थी उसके इनसाइड वाला भी पेंट किया जा रहा है ताकि हमें प्रॉपर फिनिशिंग मिल सके। यू नो, अपने को यूज़ करना है तो सही है ना? हाँ, क्योंकि ये ड्रॉर्स खुलता है ना तो पीछे का एरिया जो बिना पेंट का दिखता है ना, ये सिर्फ वुडन वो बेकार लगता है।
पेंट की एक कोट करो, मतलब फिनिशिंग आती नहीं है। अभी आपको दिखाता हूँ, ये वाला देखो, इसके ऊपर ना हमने पतला पतला किया था और इसके ऊपर गाढ़ा गाढ़ा किया था। तो उसके बाद भी ना देखो, गाढ़ा करने के बाद भी ये दूसरा तीसरा कोट मांग रहा है। तो सोचो जो पतला पेंट किया होगा उसके लिए ये कितने कोट मांगेगा। वैसे 2 कोट में फिनिशिंग आ जाती है, लेकिन कभी कभी तीसरा कोट करना पड़ जाता है। तो ये है हमारे नीचे के डोर्स, बैक साइड वाले, तो वहाँ पे हम लोग इनको फिक्स करेंगे। बाकी यहाँ पे अंदर भी पेंट कर दिया था रात को, ये वाला एरिया भी कर दिया था। ये वाला एरिया देखो, अभी यहाँ पे भी एक और कोट मांग रहा है ताकि फिनिशिंग आ सके। बाकी हमारी ये वाली ड्रॉर रह गई है, इसमें भी पेंट करना है। तो मैं सोच रहा हूँ इसे घर ले जाता हूँ, घर ले जाके इसको अच्छे से पेंट कर देंगे ताकि ये यहाँ पे फिक्स हो सके। और इसके अंदर का एरिया तो पूजा ने रात को कर ही दिया था। ये पेंट करना भी जरूरी है, नहीं तो पता है लकड़ियों के अंदर से वो अजीब सी गैस निकलती है, आंखों में लगती है। तो अगर पेंट हो जाएगा, एक तो वो गैस निकलना खत्म हो जाएगी, खत्म तो नहीं होगी, निकलेगी लेकिन उतनी नहीं निकलेगी। और दूसरी चीज़, कीड़ा वगैरह दीमक वगैरह लगने से भी बचाता है पेंट। तो इसीलिए ये करना बहुत ज़रूरी है। और फिर एक अच्छी लुक भी आ जाती है, नहीं तो सीधा डायरेक्ट लकड़ी दिखती है तो थोड़ी अजीब सी दिखती है। या तो पाइन वुड हो प्रॉपर तरीके की, जिसके ऊपर पूरा रंदा लगा के शाइनर लगाओ, तब अच्छी लगेगी। नहीं तो इस तरीके के प्लाईबोर्ड अगर डायरेक्ट दिखते हैं तो थोड़ा अच्छा फील नहीं आता है। तो उसको फिनिशिंग के लिए अपने को पेंट वगैरह करना ही पड़ता है। बाकी मैं एक आपसे सजेशन लेना चाहूँगा। देखो मैंने ना यहाँ पे सारे में वॉलपेपर लगा दिया है, लेकिन ना मैं सोच रहा हूँ कि ये सामने वाला ये वाला वॉलपेपर निकाल देता हूँ, इसको प्लेन वाइट रखता हूँ। आप क्या कहते हो? क्योंकि अभी पता है क्या, बहुत भरा भरा सा लग रहा है वॉलपेपर की वजह से। तो अगर ये निकल जाएगा, ये प्लेन वाइट आ जाएगा तो थोड़ा अच्छा लगेगा। आप प्लीज़ सजेशन देना कॉमेंट में कि इसको मैं हटा दूँ, क्योंकि तो इसके पीछे वैसे WPC बोर्ड लगा है, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। लेकिन ये हट जाएगा तो एक वाइट का लुक आ जाएगा। आप क्या कहते हो? प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। बाकी आज मैं सोच रहा हूँ कि सारे ये बोर्ड्स वगैरह लगा देते हैं चारों तरफ और पीछे वाटर टैंक फिक्स कर देते हैं। बाकी कर्टेन वाले भैया से बात हुई है, वो आज बिजी हैं तो वो कल का टाइम दे रहे हैं। कह रहे कि देखते हो शाम तक फ्री हो गया तो आपका मैं 1-2 घंटे में कर दूंगा काम, नहीं हुआ तो फिर कल करेंगे। तो देखते हैं, जब भी उनका फ़ोन आएगा तो उनके पास चलेंगे, कैसे बनता है वो सब कुछ आपको दिखाएंगे। देख लो दोस्तों, वैन छोटी है लेकिन टाइम लगता है। टाइम इसलिए लग रहा है कि अपने पास ना प्रॉपर वर्क स्पेस नहीं है। अगर अपनी कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी होती तो अपने पास प्रॉपर वर्क स्पेस होता तो अपनी वैन वहाँ बनती रहती। लेकिन अब क्या करें, अपन खुद सेल्फ बिल्ड कर रहे हैं तो अपने को कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। अब 2 महीने में हमने वहाँ जितना काम खींचना था खींच लिया, अब बाकी अपने को धीरे धीरे लगना पड़ रहा है। तो चलो आज वाला काम मैं सोच रहा हूँ कि क्या करना है, अपना वॉशरूम प्रॉपर फिनिश कर लेते हैं, वाटर टैंक लगा लेते हैं, सारे में इलेक्ट्रिसिटी का जो भी काम है उसे फिनिश कर देते हैं, और छोटा मोटा और जो भी काम है ये मतलब ये निपटा देते हैं। फिर तो उसके बाद फाइनल कोट रह जाएगा पेंट करने का। तो एक बार पूरी वैन बन जाएगी, पेंट होके अपन ख़त्म कर देंगे। दैट्स इट।